शख्स की डायरी से, या ये लगते तो नहीं है इतने चुप्पे शख्स हैं, लेकिन फिर भी बहुत अच्छे कवि हैं, मैं आमंत्रित करता हूँ। आठ मिनट की जो अधिकतम सीमा उसका उपयोग करूंगा। सारी कविताएं स्त्रियों को सुनूंगा। तुमने कहा बंद करो मुंह और अंदर रखो अपनी जुबान। तुमने कहा बंद करो मुंह, अंदर रखो अपनी जुबान। स्त्री ने बंद कर लिया और जुबान समेट ली। तुम्हारे कहने से चुप हो गई स्त्री। स्त्री ने मुंह बंद कर लिया और जुबान समेट ली। तुम्हारे कहने से चुप हो गई स्त्री। स्त्री ने जुबान को समेट कर रख लिया आंखों में। स्त्री ने जुबान को समेट कर रख लिया आंखों में। जिसे भी नजर भर देखा वह सुनने लगा। जिसे भी नजर भर देखा वह सुनने लगा। जिसने झांक लिया आंख पर, भर आई उसकी आंख अनूठे शब्दों से। ऐसे शब्द जो तुम्हारे शब्द कोश में नहीं थे। होते तो शब्द कोश बन गया होता महाकाल में। कि जिनमें बस गई हजार सालों की लोक कथाएं, दंत कथाएं, और उनके पीछे पीछे चलता आया आधा आधा सच। स्त्री ने जुबान को समेट कर रख लिया हथेलियों में। स्त्री ने जुबान को समेट कर रख लिया हथेलियों में। जिसे छू दिया वह सुनने लगा। जिसे छू दिया वह सुनने लगा। फूल को छूकर कविता बना दिया। छूकर ढेर सारे रंग बिरंगे शब्द भर दिए तितली के पंखों में। शब्द तैरते रहे हवा में फड़फड़ाते हुए, रंग और गंध खोजते हुए। संगीत के जिन शब्दों को शोधते रहे तुम आजीवन, वे हर रोज उभरते रहे उसका हाथ पर लगने से। तुम्हें बस बर्तन मांजने की आवाज आई। तुम्हें बस बर्तन मांजने की आवाज आई। स्त्री ने जुबान को समेट कर रख लिया पैरों में। जहां से चली छंद बिखरते चले गए। जहां से चली छंद बिखरते चले गए। महावर लगे पांव की छाप नहीं थी वह। पद चिन्हों में आकार लिया था ऋचाओं ने। पद चिन्हों में आकार लिया था ऋचाओं ने। जिन मंत्रों में तुम आराधना करते रहे उसकी पाजेब से छनछना कर गिरे थे वे शब्द। उसकी पाजेब से छनछना कर गिरे थे वे शब्द। दहलीज पर दस्तक देते शब्दों ने बेचैन किया तुम्हें। वह यात्रा थी उसकी बाहर से अंदर तक। वह यात्रा थी उसकी बाहर से अंदर तक। तुमने ही तो कहा था बंद रखो अंदर रखो अपनी जुबान। तुमने ही तो कहा था बंद रखो अंदर रखो अपनी जुबान। समेट कर वहीं तो रखने गई थी भीतर। समेट कर वहीं तो रखने गई थी भीतर। तुम्हें खेद है कि तुम चुप नहीं करा सके उसे जुबान छीन लेने के बाद भी। उसे खेद है कि तुम नहीं सुन सके वे शब्द। अगर कहे जाते दुनिया के सबसे खूबसूरत शब्द होते। वे शब्द अगर कहे जा सकते तो दुनिया के सबसे खूबसूरत शब्द होते। एक और कविता है नीले स्वेटर पर चिड़िया। कितने सारे फंदे कितने सारे घर, इससे क्या बनेगी स्त्री। कितने सारे फंदे कितने सारे घर, इससे क्या बुनेगी स्त्री। क्या क्या बुनेगी स्त्री कि बुनते बुनते बुना जाएगा स्वेटर भर एक। घर में फंदे हैं फंदों में कई घर। घर में फंदे हैं फंदों में कई घर। एक फंदे से निकलती सलाई दूसरे घर को ले आती है अपने साथ। और स्त्री बुनती है वह सब जो उधेड़ दिया गया है कितनी ही बार। नहीं भूलेगी अभी भी नीले स्वेटर के बीचों बीच बुनना एक चिड़िया। नहीं भूलेगी नीले स्वेटर के बीचों बीच बुनना एक चिड़िया। सुनहरी ऊन से उड़ान न बुनी जा सके भले, पर बुनी जा सकती है एक चिड़िया। उड़ान न बुनी जा सके भले, पर बुनी जा सकती है एक चिड़िया। एक चिड़िया जो भूली न हो पंख फड़फड़ाना,
स्त्री घरों के बीच में है, स्त्री फंदों के बीच में है। उसकी उंगलियों को आंख खोलकर देखने की जरूरत नहीं होती, उसकी उंगलियों को आंख खोलकर देखने की जरूरत नहीं होती। न फंदे छूटते हैं, न घर फंदे घर बन जाते हैं, घर फंदे बुनना चलता रहता है हर हाल में, बुनना चलता रहता है हर हाल में। सलाइयां रुक जाने के बाद भी उसकी उंगलियों में बसी है माप, उसकी उंगलियों में बसी है नाप। कितना छूट सकता है गला और कितने चौड़े हो सकते हैं कंधे उसे पता है, कितना खुल सकता है गला, कितने चौड़े हो सकते हैं कंधे उसे पता है। सीवन के टांके बाहर से न दिखें, इतनी सफाई तो बचपन में ही सीख ली थी उसने। सीवन के टांके बाहर से न दिखें, इतनी सफाई तो बचपन में ही सीख ली थी उसने। उसे नहीं पता कि तुम पहन सकोगे नहीं नीला रंग, तुम्हें पसंद आएगी कि नहीं आएगी चिड़िया सुनहरी पंख वाली। बेमेल रंगों से